कुछ ऐसे बर्ड्स जिनकी आवाज सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। सबसे पहले शूबिल, जिसकी आवाज AK-47 से कम नहीं है। नेक्स्ट लून, इसकी आवाज किसी हॉरर फिल्म से कम नहीं है। नेक्स्ट व्हाइट बेलबर्ड, जिसकी आवाज किसी वार्निंग सायरन से कम नहीं लगती है। नेक्स्ट लाफिंग कूकाबूरा, इसकी आवाज तो ऐसी है जैसे कोई चुड़ैल हंस रही हो।